अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत स्पेशल है। इसके अंदर हम आपको दिखाएंगे फैमिली किट। ये वो वाली फैमिली किट है जूवेल ब्रांड की, जो कि दुबई या यूएई के लिए इंपोर्ट की जाती हैं, पाकिस्तान के लिए नहीं। अब इसके अंदर और पाकिस्तान में जो भेजी जाती है, इनके अंदर डिफरेंस क्या है वो जब हम ओपन करेंगे तो उसमें आप खुद देख लीजिएगा। इसका बॉक्स है, इसके बॉक्स के ऊपर कुछ ना कुछ इसकी डिटेल्स वगैरह लिखी हुई है। कुछ खास नहीं है, बस ब्रांडिंग है जूवेल की। जिस तरह इंटरनेशनल ब्रांडिंग है इसकी, इसके ऊपर प्राइस या इस तरह का कुछ भी नहीं है जो कि पाकिस्तान में आती हैं तो लोकल चीज़ों के ऊपर लिखा होता है। वो इसलिए क्योंकि ये थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी के अंदर किट है। और इसके अंदर डिफरेंस क्या है वो भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा। और इसके अंदर आपको मरकरी, बीपी, स्टैथ और इसी तरह उसका एक हैंड कैरी करने के लिए कवर होता है, जो कि अब आपके सामने ही है। जो प्लास्टिक कवर है इसको आप इजीली हैंड कैरी कर सकते हैं। बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर बहुत अच्छे प्लास्टिक मटेरियल से ये बनाया गया है। आप इजीली इसको हैंड कैरी करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने इसको ओपन करना है, इसके ऊपर कुछ इसके लॉक लगे हुए होंगे, क्लिप, जिनको आपने ओपन करना है और उसके बाद आपने इसे एहतियात से खोल लेना है। उसके बाद आप देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस मिलेगा। अब इसके अंदर पहले मैं आपको जस्ट मरकरी दिखाता हूँ कि कितना ये स्मार्ट और स्लिम सा मरकरी बीपी है, जो निस्बतन दूसरे होते हैं उनकी। अब देखें आप, ये कितना स्मार्ट, स्लिम एंड हैंडसम सा आपका मरकरी बीपी ऑपरेटर्स है, जिसको डॉक्टर्स वगैरह प्रोफेशनल यूज के लिए या कोई भी घर में भी लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम इसकी स्टैट देखेंगे और हम देखेंगे कि स्टैट के अंदर हमें क्या डिफरेंस चीज मिलती है जो आम स्टैट होती है उनकी निस्बत। तो हम स्टैट की बात कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें स्टैट के अंदर क्या चीज मिलती है। अभी हम स्टैट को बाहर निकाल लेंगे। तो पहले तो आप देख लेंगे स्टैट जो है ये कितनी सॉफ्ट और स्मार्ट सी है। इसकी बैक के ऊपर गिलास लगा हुआ है जिसके अंदर सब कुछ नजर आता है। अभी आप भी देख रहे हैं कि हम आईफोन 13 प्रो मैक्स से वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं और रूम मेरा और सारा कुछ आपको नजर आ रहा है। स्टैट के बैक पे जो अच्छी क्वालिटी का गिलास लगाया गया है उसके अंदर। तो ये सिंगल हेड होती है, ये डुअल हेड नहीं होती। और फ्रंट साइड पे देख लें, जस्ट जूवेल की ब्रांडिंग है, उसके पीछे इसका जो साउंड सेंसर है वो लगा हुआ है। बैक पे बहुत अच्छा गिलास लगा हुआ है। लेंथ वही है जितनी आम होती है हर स्टैट की, स्टैंडर्ड साइज के अंदर कोई एक्स्ट्रा लेंथ किसी की नहीं है। अब ये चीज इसकी आप देख लें कि ये कितनी सॉफ्ट है। अगर आप इसे कानों में लगाते हैं तो आपको कोई दर्द वगैरह नहीं होगा। और ये भी आप देख लें कि जहाँ से ये कर्व्ड है तो बहुत अच्छे से ये आपके कानों के अंदर फिट आ जाता है। और ये सॉफ्ट भी बहुत है। इसकी जो ट्यूब इस्तेमाल की गई है रबर, वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी की सॉफ्ट है। आपने स्टैट देखी है जो उन स्टैट से कितनी डिफरेंस है जो कि आम होती हैं, स्लिम, स्मार्ट और सॉफ्ट सी स्टैट है। तो अभी हम बात कर लेते हैं इसके अंदर जो मरकरी बीपी ऑपरेटर्स दिया गया है कि इसके अंदर क्या डिफरेंस है। अब ये आप सब कुछ इस किट के अंदर से निकाल भी सकते हैं। ये जो इनका प्लास्टिक का बैग या कवर, आप कुछ भी इसे बोल सकते हैं। मरकरी का जो बटन है जिससे जो ओपन होता है, हम इसे ओपन करेंगे और अंदर से आप देख सकते हैं इसका कुछ इंटरफेस इस तरह का है। तो आपके सामने है, बहुत अच्छा है, खूबसूरत है। लेकिन अभी हम बात करेंगे इसकी कफ क्वालिटी और इन सब चीजों की। बाकी तो सेम वही उसी जगह पे इसका लॉक होता है, सेम जिस तरह के बाकी मरकरी होते हैं उन्हीं की तरह है। तो अभी हम कफ के ऊपर बात करते हैं कि कफ में हमें क्या डिफरेंस मिलेगा। आपको फील हो ही रहा होगा कि इसकी कफ जो है वो दूसरे बीपी ऑपरेटर से कितनी अच्छी है। लेकिन इसका पंप देख लें, पंप भी इसका अच्छा है। तो इसमें हर चीज जो भी लगाई गई है वो अच्छी क्वालिटी की ही लगाई गई है। तो इसमें जस्ट हम अभी कफ पे बात करेंगे क्योंकि कफ ही सबसे ज्यादा डिफरेंस है। आप देख लें कि दूसरे में किस तरह कफ आती है, किस तरह उनके पाइप लगे होते हैं और इनके अंदर कितना डिफरेंस है। हमारी प्लेलिस्ट जो मरकरी बीपी ऑपरेटर्स की है उसके अंदर आप बाकी भी बहुत से ब्रांड्स के, बिलीविया के और बहुत से ब्रांड्स की हमने अनबॉक्सिंग और डिटेल्स वीडियो रिव्यू दिया है। आप वो देख सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट के अंदर से जाकर। इसकी जो कफ है जो फोम वाली और थोड़ी मोटी सी कफ है, बहुत अच्छी और सॉफ्ट सी कफ है। और रिंग वाली कफ है। रिंग वाली तो खैर इन सबके साथ ही आ रही होती है। ऑप्शनल होता है कि अगर आप रिंग वाली लेना चाहते हैं या दूसरी लेना चाहते हैं तो दोनों कफ्स ही मिल जाती हैं। कफ अच्छी है, इसके साथ पाइप की लेंथ भी अच्छी है। लेकिन एक्स्ट्रा लेंथ बढ़ाने के लिए इसके साथ कोई आपको पाइप नहीं दिया गया, वो ऑलरेडी उन्होंने अटैच करके ही साथ दिया है। अलग से आपको कोई भी पाइप नहीं दिया। स्टैथ होती है इसके अंदर, जो मरकरी होता है। और अगर आप लेंगे तो आपको थर्मामीटर भी मिल जाएगा। थर्मामीटर ऑलरेडी इनके अंदर जगह भी होती है, आ भी रहा है। बट जब से जो मरकरी पे कुछ पाबंदी वगैरह लगी हैं और थर्मामीटर का भी मरकरी वाले का इतना कोई वो रहा नहीं है, तो डिजिटली हर कोई ले रहा है। तो इस वजह से वो थोड़ा सा इनके अंदर शॉर्ट हो गया, नहीं आ रहा कुछ रीजन की वजह से। बट अगर आप ये परचेज करेंगे तो हम आपको वो भी साथ में दे देंगे अलग से। स्टैट बहुत अच्छी है, मरकरी किट भी बहुत अच्छी है, आपको पसंद जरूर आई होगी। अगर आप ये परचेज करना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, familycare.pk सर्च भी कर सकते हैं। और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।